काम से इंसाफी बाबा उम्र से कमावन की, बार बार जिंदगानी बावड़ कहना आवन की, हो बावड़ कहना आवन की। आंख से कटली तेरी मार देगी रावण की, के देखे बिना सरता को न टाल कर लखावन की, हो टाल कर लखावन की। गावण की कटक में लखमी। इंडिया इज ग्रेट, नहीं लगता बहुत ज्यादा। मेरे आगे मत बन लैंड लॉर्ड, एक हमर पसंद एक खड़ा फोर्ड। हो मेरे आगे मत बन लैंड लॉर्ड, एक हमर पसंद एक खड़ा फोर्ड। कई साल ते दिल में थी जो बात मने वा कहन दे। हेलो, हाँ जेड़ा हूँ अड्डे पे हूँ। कौन लग रहे अंग्रेज के? ले आऊंगा भाई भी तो देखा दिखेगा ना वहाँ। ले आऊंगा भाई ना किसी किसी है वहाँ दिखेगा ना। मैंने आज तक अंग्रेज ज्यादा पूछूं उधर तक। देखो किसी जगह अगर मिल गए तो ले आऊंगा, बैठाएगा था दो ही आगे। ठीक है फिर आऊँ। माय फ्रेंड, इंडिया में कितना गर्मी लगता है। Yes. तूने उसको फोन किया था नहीं? No. नो? Yes. यस। मेरे को गर्मी लग रहा है बहुत ज्यादा। ये अंग्रेज साहब क्या हाल अंग्रेज साहब? अंग्रेज साहब हेलो। Yeah, man. इसके गए कॉन्ट्रैक्ट ला रखे थे ना। हाँ शी। अच्छा हाँ इन्हें भेजा मैं। हाँ हाँ वेट थोड़ा गिर डा बड़ा इन्हें ला के ना तो डीजे पे कूद जाओ। और उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं। उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं। बेवफा इसी होया करे से सारे तेरा बटवा दूं। उसने मैं कति बटवा दूं, उसने मैं कति बटवा दूं। मेरी माय फ्रेंड, इंडिया में खर्चा बहुत है। Yes. गाँव में अंग्रेज आ गए। आ जाता गाँव में अंग्रेज आ गए। गाँव में अंग्रेज आ गए। इंडिया। जी मैन, वंडरफुल इंडिया। डा बड़ो आ लिया। So, run for home. हाँ डा बड़ो। So. Wow. हेलो पीछे अब मनी नहीं देगा। मनी ने बोला तो हम काट देगा तो। No. हाँ पीछे से पीछे। जो रामफल James. अरे वो रामफल नहीं, जो हाइट no. ओ भाई तो पेड़। Hundred school. पर का रूप तेरा फुर्सत के मगड़ी होई, काली काली जुल्फ तेरी कंधे ऊपर पड़ी होई। मन का बूमर रामफल। मेरे आगे मत बन लैंड लॉर्ड, एक हमर पसंद एक खड़ा फोर्ड। How are you, my friend? एकदम ठीक है भाई। अच्छा, हाँ, please. बैठ जा। Please, my आइए friend. जरा। Oh, I see. आइए। Yes, please, yes. अरे कूदा नहीं ज्यादा भाई। बैठ जा आराम से। I see. यू मने दे। इन्हें इधर दूँ। रामफल, कितनी गर्मी है तुम्हारी इंडिया में? कोई बात नहीं भाई, पंखा चला देंगे। क्या दिक्कत है? पंखा ला देंगे। वैसे देखने में लगता है। तो ये बच्चा लोग को, ये चिल्ड्रन
अरे क्या बात होगी भाई? क्या बात के कौन सा है? इसे बोलने की अकल नहीं है रामफल। इसे पूछो, भाई मांग रहा था हमारे से। क्यों लगे रे भाई? करारी थी हमरा हाँ अरे रिश्तेदार की बेइज्जती करे तो यार पीछे में दे दूंगा, क्या बात कर रहे हैं? रिश्तेदारों की तेरे तो देख बाप था घोड़ा ही घास दोस्ती करे खाएंगे वो अरे पीछे में दूंगा यार, पीछे ना में दे यार तो पीछे यू काम से इंसाफी बाबा उम्र से कमावन की बार बार जिंदगानी बावड़ कहना आवन की हो बावड़ कहना आवन की आंख से कटली तेरी मार बैगी रावण की के देखे बिना सरता को न टाल तुमको मजी मिल गया ना? चल गेट आउट। सिर्फ रामफल के होम से गेट आउट हो जाओ। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, नहीं रामफल, ये हमको बदतमीजी से बोला था। कोई बात नहीं भाई, कोई बात पैसे को वापस नहीं, दोबारा नहीं भेजना मेरे पास। हम तुमसे मिल गया, तुम भी काम कर रहा है। अरे करना पड़ा कर चाय बनवा दूं भाई? कॉफी। चलो अरे चाय लेकर ये रखो रे, लाइए भाई। वाह वंडरफुल, नाम लेते चाय हाजिर हो गया। ऐसा ही है भाई, यार रहना दो। चाय ये वाह आपको दे, यहाँ पे रख लो, ये रामफल तुम भी ले। पहले आप लो। Oh, my friend, चाय कॉफी। वाओ टी। रामफल टी है टी। ये चिल्ड्रन किसका है रामफल? ये हमारा बच्चा है। अब इतना बच्चा तुम्हारा? हाँ, तुमने भी फैक्ट्री लगा रखा बच्चों का। ये सब भगवान की एक देन है। अरे इसका कड़ा बाल आगे तेरा तेल लगा है। अरे इसे जन्म से जाता है ये। अच्छा जद का Please sit down. Oh, so. जद का लोचन सला गया। इसकी आदत है शुरू से, बचपन से लेके माँ के पेट के अंदर आचारी था ये। गण है कसूता भाई। जाओ। बाथरूम उरसी है। Yes. हे रामफल, हमको फ्रेश होना है। किस जगह? भाई पूरा बाथरूम है, उरा हाँ नहीं, हमको कपड़ा बदलना है, कपड़ा। कपड़ा हाँ दोनों उसमें ही बदला है। उसी में? हाँ जाओ ओढ़। फिर हमको घुमाने लेके जाना, ठीक है? हाँ फ्रेश हो जाए इतना। ठीक है रामफल, अभी आया। आ जाओ। अरे करता है क्या चनोर से ना, इनकी समझ आती ना कुछ। क्या करूँ यार, दुखी कर देंगे नहीं तो यार, यहाँ मना कोई और बुलाना पड़ेगा। उनका चक्के आऊंगा ना। हाँ उसको फोन करूंगा भाई, फोन करूँ भाई। हेलो हाँ भाई, हाँ राजेश पूरा आजा भाई, अंग्रेज आ रहे पूरा तना दिखाऊंगा भाई। जब बढ़िया ना घुमाइए तो सारे हरियाणा में घुमाइयो, ठीक है? आ जा फिर। अच्छा 1 घंटे लग, आ जा फिर, आ जा। अरे हम तो ले फिट भाई। अरे ये अंग्रेज सकता होगा लिखड़ का। अरे आजा भाई। अरे भाई चलो हम भी आ गया है। चलो हमको घुमाने ले जाए। घूमेगा? हम इंडिया देखने आए। घुमा जाएंगे भाई, के दिखाया। चलो फिर चलो। आपको तुम्हारा इंडिया घुमा जाएंगे भाई। माय फ्रेंड प्लीज चलो। अरे भाई आ जा। और उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं। उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं। बेवफा इसी होया करे से सारे तेरा बटवा दूं। उसने मैं कति बटवा दूं। उसने भाई रामफल ठीक है भाई, राम भाई। ये कार्टन से क्या ले रहा? अरे इन्हें तो दुखी करा क्या, यहाँ अंग्रेज हैं, इन्हें घुमाना है हमें। तो न्यू कर इन्हें तो घुमा दे, ठीक है? मैंने तो अंग्रेजी को ना दी, यहाँ किट बोल रहे हैं। तने तो अंग्रेजी आवा है, घुमा देगा नहीं भाई देख लो। चल भाई करवा देगा इंतजाम। चल फिर
भाई आजा अरे मैं कल आऊं Take me home. So. आए पेपरा में अंडे खाए तीसरा के डंडे उन्हें पंगा की ना पड़ती भूल दोस्तों देख का चाल कौन से दिन पाता होता ना छोटी बात सुने गोरता मैं मरूं तेरे पर तुम्हारा किसे हो पाए कोन्या हुआ रे सहन के मन में सब है मैं इस झूठे रिश्ते न रे तू आज तोड़ दे